नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल में। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि कुत्ते खुले में ही सहवास करते हैं, लेकिन यह बात तो आपको भी समझ में नहीं आई होगी कि कुत्ते खुले में सहवास क्यों करते हैं। अब आपके मन में एक सवाल और आ रहा होगा कि खुले में सहवास सभी जानवर तो करते हैं, तो आखिर कुत्ते में नई बात क्या है। तो हम आपको बता दें कि कुत्ता द्रौपदी के श्राप के कारण खुले में सहवास करता है। तो चलिए हम बताते हैं कुत्ता और द्रौपदी की कहानी। कहा जाता है यह कहानी महाभारत की है। जब अर्जुन विवाह करके द्रौपदी को अपने घर लाए थे, तब माता कुंती अपने किसी काम में व्यस्त होने के कारण बिना देखे पांडवों को यह आदेश दे दिया कि सभी भाइयों को इस पर बराबर का अधिकार है। तब सभी भाइयों ने अपनी माता का मान रखने के लिए उसके बाद पांडवों में एक बात को निर्धारित किया गया था कि 1 वर्ष में द्रौपदी एक ही पांडवों के साथ रहेगी। जब भी द्रौपदी किसी पांडव के साथ कक्ष में समय व्यतीत कर रही हो, तो दूसरा पांडव उस कक्ष में नहीं जाएगा। अगर जब भी कोई पांडव द्रौपदी के कक्ष में जाया करता था, तो वह अपनी चरण पादुका उतार दिया करता था, ताकि दूसरा पांडव चरण के पादुका को देखकर उस कक्ष में प्रवेश न कर सके। परंतु एक बार अर्जुन अपनी चरण पादुका बाहर उतारकर द्रौपदी के संग प्रेम में लीन थे, तभी एक कुत्ता आया, अर्जुन की चरण पादुका के साथ खेलने लगा और खेलते खेलते उसे जंगल में उठा ले गया। उसी दौरान भीम अपने कक्ष में प्रवेश कर रहे थे। तब उन्होंने देखा द्रौपदी के कक्ष के सामने कोई चरण पादुका नहीं है और वह द्रौपदी की कक्ष में प्रवेश कर गए। इस तरह भीम को देखकर द्रौपदी बहुत शर्मिंदा हुई और बहुत ही क्रोधित होकर भीम से कहा, तुमने कक्ष में प्रवेश कैसे किया कि जब अर्जुन अपनी चरण पादुका बाहर उतार कर आए थे। इस पर भीम ने द्रौपदी से कहा, द्वार पर तो कोई भी चरण पादुका नहीं रखी थी। तब दोनों भाई बाहर निकले और चरण पादुका को खोजने लगे। पादुका खोजते खोजते दोनों भाई पास के जंगल तक पहुंच गए। तब उन्होंने देखा एक कुत्ता चरण पादुका के साथ खेल रहा था और द्रौपदी बहुत ही लज्जित महसूस कर रही थी, क्योंकि उन्हें भीम के सामने शर्मिंदा होना पड़ा था। तब गुस्से में आकर द्रौपदी ने कुत्ते को खुले में सहवास करने का श्राप दे दिया और यह लोक कथा आज बहुत ही ज्यादा प्रचलित है, परंतु इसका सत्यता का प्रमाण किसी भी ग्रंथ में नहीं मिलता है, क्योंकि सभी जानवर खुले में ही सहवास करते हैं। तो द्रौपदी ने कुत्ते को ऐसा श्राप दिया होगा, इस पर कैसे विश्वास किया जा सके। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।